हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू आवर चैनल डॉकेट बेबीज। आई एम डॉक्टर नूपुर घोष। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि सर्दियों का मौसम चल रहा है और इस समय हमारे बेबीज बहुत जल्दी कोल्ड एंड कफ कैच कर लेते हैं। तो बेसिकली आज हम बहुत क्विकली आपको एक मसाज ऑयल, घरेलू मसाज ऑयल का रेसिपी बताने वाले हैं, जो कि अगर आप बच्चों पे अप्लाई करेंगे तो उसके बहुत सारे फायदे हैं और स्पेशली अगर उनको जुकाम या सर्दी हो रखी है तब तो बहुत फायदेमंद है। तो देरी नहीं करनी चाहिए ज़्यादा, जल्दी से अपनी रेसिपी शुरू करते हैं। हमारे सारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब बटन पे प्रेस करिए और रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकन को हिट करिए। वेलकम टू डॉकेट बेबीज। चलिए अब सबसे पहले हम आपको मसाज ऑयल बनाने के इंग्रेडिएंट्स बता देते हैं। सबसे पहला इंग्रेडिएंट होगा कच्ची धानी सरसों का तेल। ये हमने आधी कटोरी ली है। उसके बाद है लहसुन। तो लहसुन हमने 3-4 पीसेस लिए और उसको कूट लिया है। आप देख सकते हैं हमने इसको कूट के रख लिया है। 3-4 कलियां ले लीजिए। अगला इंग्रेडिएंट है अजवाइन। ये होगा करीबन 1.5 चम्मच। और लास्ट इंग्रेडिएंट है मेथी दाने। ये है 1 चम्मच। इसे बनाने के लिए आप अपना एक तड़का पैन ले लीजिए और पहले तड़के पैन को आप गरम कर लीजिए। अब एक एक करके हम इसमें इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो हमारा पैन गरम हो चुका है। सबसे पहले इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। सरसों का तेल वैसे भी बच्चों के लिए बहुत अच्छा माना जाता है और जैसा कि आप जानते हैं हम बच्चों के लिए एक मसाज ऑयल बना रहे हैं। सरसों का तेल जो है वो बाय नेचर भी थोड़ा गर्म होता है। आप जैसे जानते हैं कि ये हम एक मसाज ऑयल जो बना रहे हैं वो बेसिकली ठंड के सीजन के लिए बना रहे हैं। ठंड के सीजन में बच्चों को कफ एंड कोल्ड की काफी प्रॉब्लम आ जाती है। तो ये अगर आप बच्चों को आई थिंक सुनीता स्पेशली रात को लगा के रखें तो उनको बहुत मजा आएगा, जैसे कि हमारी इनाया को पीछे से आ रहा है। आप उनके आई थिंक चेस्ट पे भी लगा सकते हैं सुनीता, और तलवे पे लगा के अगर रात को बच्चे को सुलाएं तो बहुत अच्छी बॉडी मसाज दे सकते हैं। हाँ, फुल बॉडी मसाज दे सकते हैं। हमारा तेल अब गर्म हो चुका है तो हम बाकी के इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे फटाफट से। सबसे पहले हम इसमें लहसुन की कलियां डाल रहे हैं। इस टाइम पे याद रखिएगा कि बिल्कुल सिम पे गैस रखिए। अजवाइन एंड लास्ट मेथी दाना। गैस सिम पे और हल्का सा हिला दीजिए। बस हमें तब तक पकाना है जब तक जो लहसुन है वो हल्का ब्राउनिश कलर का हो जाए। इसके बहुत सारे फायदे, एक तो हमने आपको बता दिया कि कोल्ड एंड कफ में, इसके अलावा अगर बच्चे को बॉडी पेन हो रहा होगा उस पे भी उसको काफी रिलीफ मिलेगा। ठंड के समय गर्माहट प्रोवाइड करता है और गैस रिलीज करने में भी हेल्प करता है, क्योंकि हमने इसमें अजवाइन डाला। आपको पता है अजवाइन जो होता है बच्चों की गैस रिलीज में भी हेल्प करता है। आप देख सकते हैं कि अब जो है लहसुन की कलियां थोड़ी सी ब्राउन हो चुकी हैं, तो गैस बंद कर दीजिए और इस ऑयल को थोड़ी देर ठंडा होने दीजिए। ये ऑयल हमने काफी बार इस्तेमाल किया है जाशवी इनाया पे और उनको भी काफी अच्छी नींद आई है इसकी वजह से रात को। स्पेशली हम ठंड की बात कर रहे हैं। ठंड के समय बच्चों के तलवे पे आप इसको लगा सकते हैं तो पूरे बॉडी को गर्माहट देते रहेगा रात के समय, क्योंकि रात के समय ठंड लगने के ज्यादा चांसेस होते हैं। अब ये तेल ठंडा हो गया है तो हम इसे छान के एक स्टील के डब्बे में हम रख लेते हैं इसको। आप जो भी ग्लास ऑब्लिक स्टील प्रेफर करिए स्टोर करने के लिए, प्लास्टिक अवॉइड करिए। उसके बाद जब भी आपको यूज करना हो इस तेल को तो हल्का सा गर्म करिए और फिर हल्का गर्म आप अपने बच्चे पे अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के पहले पैच टेस्ट जरूर परफॉर्म करिएगा। बेसिकली एक छोटे एरिया में लगा के 1 दिन का टाइम देना होता है और देखना होता है कि कोई रिएक्शन ना हो। तो ये है बहुत ही हेल्दी। हमने सुनीता अपने मसाज के वीडियो में अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि पैच टेस्ट क्या है। तो ये है बहुत ही हेल्दी मसाज ऑयल। अपने घर पे बनाइए और बच्चे को ठंड के टाइम पे खास करके लगाइए तो बहुत फायदा देखने को मिलेगा। और बच्चे क्या, अगर आपको या आपके हस्बैंड को भी कोल्ड एंड कफ हो तो आप लोग भी इसको यूज कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये रेसिपी पसंद आया है तो डॉकेट बेबीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। इस वीडियो को नीचे एक लाइक देना मत भूलिएगा। ऐसे ही देखते रहिए। हैप्पी पेरेंटिंग। बाय बाय।